हाय गज, कैसे हैं गज। मैं मनीष वर्मा, तो मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आज दोस्तों आप लोगों को काफ़ी दिन बाद वीडियो का अपडेट देने वाला हूं। मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि मैं काफ़ी व्यस्त था, काफ़ी बड़े वाले ब्रेकर का रिपेयर कर रहा था, काफ़ी सेल भी हो रही थी। साथ ही हमारे साथ बजाज फाइनेंस की अब हर ग्राहक के लिए फाइनेंस हो रही है, तो ग्राहक भी आ रहे हैं। इसमें थोड़ा टाइम लग रही है, तो मैं इसके चलते आप लोगों को वीडियो का अपडेट नहीं दे पा रहा हूँ। मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ इस गर्मी में, विंटर मौसम में आप लोग देख सकते हैं, जो बच्चे गर्मी से काफ़ी परेशान रहते हैं उनके लिए मैं काफ़ी सस्ता पे और काफ़ी हल्का पे जनरेटर लेके आया हूँ, जो 1 लीटर पेट्रोल पे 3 घंटा चलने में सक्षम। इससे डीप फ्रीजर हो, फ्रिज हो, कूलर हो, वॉशिंग मशीन हो, काफ़ी तमाम चीज़ से चलती है। और आपको 1 साल तक कंपनी गारंटी भी दे रही है। साथ ही आपका स्पेयर पार्ट्स भी मिलेगा। साथ ही 6 महीना और आपका सर्विस चार्ज फ्री रहेगा दोस्तों। और मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, जनरेटर की हमारे यहाँ पूरी रेंज है। साथ ही ये यहीं पर ही रिपेयर हो जाएगी, आप इसके लिए निश्चिंत रहें, कहीं आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही दोस्तों आप लोगों का अभी गन्ने जूस का समय आ गया है। जो लोग बेरोजगार हैं, जो लोग सोचते हैं कम पूंजी में हमें बिजनेस शुरू करें, तो देखिए ये आपका गन्ने जूस साथ ही इंजन के साथ स्टार्ट होगा। आप इंजन भी सेट करवा सकते हैं, हैंड वाला भी करवा सकते हैं, जो आपको सुविधा हो। ये देखिए, ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये कार वॉशिंग मशीन है। बहुत से बोलेंगे कार वॉशिंग नहीं बनती है, देखिए मैंने इसको बनाया है, ये रिपेयर हुआ है। ये काफ़ी कम कॉस्ट में मैंने अच्छे से रिपेयर किया है। और साथ ही दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि यहाँ हमारे यहाँ जैसे आपको स्वरोजगार के लिए स्विंग मशीन की ज़रूरत है, जैसे आटा चक्की मिल की ज़रूरत है, जैसे आपको धान कूटने वाली मशीन की ज़रूरत है। और दोस्तों इसमें जैसे आप लोग करेंट से परेशान रहते हैं, बिजली से, तो देखिए ये आपका स्टेबलाइजर की जो है समस्या, जो वोल्टेज फ्लेक्सिबल करती है, ये स्टेबलाइजर है हमारे पास। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, जैसे हमारे पास छोटे वाले मोटर भी है, जो आपको सप्लाई या कुआं से पानी खींचना है, तो तमाम हमारे यहाँ वैरायटी मिलने वाले हैं। साथ ही आपको गर्मी के समय पंखा चाहिए तो पंखा मिल जाएंगे हमारे पास। तो एक बार आएँ और सेवा का मौका दें, और हमारे वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। बाकी धन्यवाद, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।